देखिए गाइस, कभी भी आप गाड़ी स्टार्ट करना चाहें तो पहले तो चाबी आप इंसर्ट करेंगे। जैसे मैं दिखाता हूँ दोबारा आपको, चाबी मैंने इंसर्ट करी। आपको कभी भी सीधा सेल्फ नहीं मारनी, आपको पहले एक पॉइंट मूव करना है। देखिए इग्निशन ऑन होगा, आपको थोड़ा 5 से 10 सेकंड वेट करना है। जैसे इग्निशन हो गया, ऑयल सेटल होने दीजिए, उसके बाद आप गाड़ी की सेल्फ मारिए। देखिए जैसे कि अभी थोड़ा सा देखिए, अब लाइट्स दिख रही होंगी आपको। अब 10 मिनट वेट करिए, क्लच दबाइए और सेल्फ मार। आपको हमेशा गाड़ी स्टार्ट ऐसे ही करनी है।